ಭಕ್ರತುಂಡ ಮಹಾಕಾಯ ಸೂರ್ಯಕೋಟಿ ಸಮಪ್ರಭ ಸಿದ್ಧಿಪತಿ ಸೈತ್ ಮಹಾಗಜಾನನಾಯ ನಮಃ ಪರಿವಾರ ದೇವತಾ ಸಹಿ ಶ್ರೀ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾರಾಯಣಾಭ್ಯಾಮ ನಮಃ ಶ್ರೀವಾದಪುರುಷಾಯ ನಮಃ ವಾಂಗ್ಮಯ ಪುರಾಣ ಪುರುಷೋತ್ತಮಾಯ ನಮಾಯ ಸಾವಿ ಸರ್ವೇಭ್ಯೋ ದೇವೇಭ್ಯ ನಮೋ ನಮಃ ನಮಸ್ಕರೋಮಿ ಸಂಕಲ್ಪ ಅನೇನ ಸ್ಮರಣ ಕಪಜನಾಗ್ನ ಭಗವಾನ್ ಶ್ರೀ ಪರಿವಾರ ದೇವತಾ ಸಹಿತ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾರಾಯಣೌ ಪ್ರೇತಾನ್ನ ಅತ್ರಾದೌ ಭಗವಂತಂ ವ್ಯಾಯೇತೋ ಓಂ ಸ್ವಸ್ತಿರ ಇಂದ್ರೋ ವೃದ್ಧಸುರವಾಃ ಸ್ವಸ್ತಿ ನಃ ಪೂಷಾ ವಿಶ್ವವೇದಾಃ ಸ್ವಸ್ತಿ ಸಾರಕ್ಷೋರಿಷದೇವಿಃ ಸ್ವಸ್ತಿ ನೋ ಬೃಹಸ್ಪತಿರ್ದಧಾತು ಭಗವತೇ ಶ್ರೀ ಪುರಾಣ ಪುರುಷೋತ್ತಮ ಸ್ವರೂಪ ಭಗವತೇ ಶ್ರೀ ಮಹಾವಿಷ್ಣು ಸ್ವರೂಪ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಪುರಾಣ ಪುರುಷೋತ್ತಮಾಯ ನಮೋ ನಮಃ ಸ್ವಾಗತಾರ್ಥೆ ಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮಿ ಜಗದಂಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ಭಗವತಿ ಶ್ರೀ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ದೇವಿಯೈ ನಮೋ ನಮಃ ಧ್ಯಾಯಾಮಿ ಚಿಂತೆಯಾಮಿ ಸ್ವಾಗತಾರ್ಥೆ ಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಪಾದಾರ್ಥಮೋದಕಂ ಪಾದಾರ್ಥಮೋದಕಂ ಪಾದಾರ್ಥಂ ಪ್ರತಿಗೃಹಿತಾಂ ಪ್ರತಿಗೃಹಣಾಮಿ ಪಾದಾರ್ಥಮೋದಕಂ ಪಾದಾರ್ಥಂ ಪ್ರತಿಗೃಹಿತಾಂ ಪ್ರತಿಗೃಹಣಾಮಿ ಅರಗೋ ಅರಗೋ ಅರ್ಘಃ ಪ್ರತಿಗೃಹಿತಾಂ ಭಗವತೇ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಸ್ವರೂಪಾಯ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣಪುರಾಣ ಪುರುಷೋತ್ತಮಾಯ ನಮೋ ನಮಃ ದ್ವಾರಿಕಾನಾಥಾಯ ನಮೋ ನಮಃ ಹಸ್ತಯೋ ಅರ್ಘ್ಯಂ ಅರ್ಘಾಂತೆ ಆಚಮನೀಯಂ ತಥೋ ವಿರಾಡ ಜಾಯತ ವಿರಾಜೋ ಅಧಿಪೂರ್ಗಾ ಸಜಾತೋ ಅತಿರ್ದಸಾತ್ ಭೂಮಿಮಥೋ ಪುರಃ ಅಕಥೋ ಸ್ವಾಮೀಂದ್ರ ಸ್ವಾಮ ಬೃಹಸ್ಪತಿ ತ್ವಾಮೋಖದೇ ಸೋಮೋ ರಾಜ ವಿಧವಾನ್ ಯಕ್ಷಮಾದ ಮುಚ್ಚತು ವಿಷ್ಣು ಸ್ವರೂಪ ಭಗವತೇ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣಪುರಾಣ ಪುರುಷೋತ್ತಮಾಯ ನಮಃ ಗಂಧಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ತ್ವರಿತಂಜನ ಗೋ ಸಮಿಮಂದದಾದೋ ವಿಶ್ವೇ ದೇವಾಧೈ ಮಾದಿಂತಾಮೋಂ ಪ್ರತಿಶ ಪ್ರಜಾ ಭಗವತೆ ಸದಾಹಾಭವತೋ ಗಂಧ ಅಂದರೋ ಪುಷ್ಪಾಣ್ಯಾದಾಯ ಅಕ್ಷತಾನ್ ಗ್ರಹೀತವಾ ಗಂಗಾ ಗೋಮತಿ ಗೋಪತೇರ್ ಗಣಪತೇರ್ ಗೋವಿಂದ ಗೋ ವರದನೋ ಗೀತಾ ಗೋ ಮಯ ಗೋರಜೋ ಗಿರಿಸುತ ಗಂಗಾಧರೋ ಗೌತಮ ಗಾಯತ್ರಿ ಗರುಡೋ ಗದಾಧರ ಗಯಾ ಗಂಭೀರ ಗೋ ದಾವರಿ ಗಾಂಧರ್ವ ಗ್ರಹ ಗೋಪ ಗೋಕುಲಧರ ಪುರಿಯಾ ಸದಾ ಮಂಗಲ ಸುಮಲಗನ ಸಾವಧಾನ್ ಕನ್ಯಾ ಪ್ರತಿಗ್ರಾಹಿ ಸಾವಧಾನ್ ಅಕ್ಷರ ಪಚಾಸನೋ ಸಮಯ ಸಮಯ ವರತೆ ಸಮಯ ಪಗ ಮಸ್ತಕೆ ಬಾಲೆ ಬಾ ನವಿ ದುರ್ಗರೆ ಚಗರಲೋ ಯಸ್ಯೋ ರಸಿ ವ್ಯಾಲರಾಟ್ ಸೋಯಂಬು ತಿವಿಭೂಷಣ ಸುರವರ ಸರ್ವಾಧಿಪತ್ ಸರ್ವದಾ ಸರ್ವಾಶ ಸ್ವಗತ ಶಿವ ಶಶಿ ನಿವ ಕುರ್ಯಾತ್ ಸದಾ ಮಂಗಲಂ ದದೇವ ಲಗ್ನಂ ದುದಿನಂ ದದೇವ ತಾರಾಬಲಂ ಚಂದ್ರಬಲಂ ದದೇವ ವಿದ್ಯಾಬಲಂ ದೇವಬಲಂ ದದೇವ ಲಕ್ಷ್ಮೀಪದೇ ಭಗವತಿ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀ ಜಗದಂಬಾ ದೇವಿ ಸರ್ವ ಭಗವ ರುಕ್ಮಿಣಿ ದೇವಿಯೈ ನಮೋ ನಮಃ ಮದಜ ನಿದರ ತಿರಕರು ಕುಂಕುಮ ತಿರಕಂ ಕುಂಕುಮ ಸಪದ್ಯಾವಹೋರಾತ್ರೇ ಪಾರ್ಶ್ವೇ ನಕ್ಷತ್ರಾಣಿ ರೂಪಮಶ್ವೇ ನೋ ವ್ಯಾತಮ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀ ಜಗದಂಬಾ ಸ್ವ ಭಗವತಿ ಶ್ರೀ ರುಕ್ಮಿಣಿ ದೇವಿಯೈ ನಮಃ ಗಂಧಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಕ್ಷತಾನ್ ಪುಷ್ಪಾಣಿ ನಿವಾರಣೆ ಮಯೋಪಬಾಧಿತೇ ದ್ರವ್ಯಂ ಸೌಭಾಗ್ಯಲಂಕಾರಸಹಿತ ಯುಗ್ಮ ವಸ್ತ್ರಾಣಿ ಅರ್ಪಯಾಮಿ ಭಗವತೆ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣಪುರಾಣ ಪುರುಷೋತ್ತಮಾಯ ಮಹಾವಿಷ್ಣು ಸ್ವರೂಪ ಭಗವತೆ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣಪುರಾಣ ಪುರುಷೋತ್ತಮಾಯ ನಮಃ ಗಂಧಮಕ್ಷತಾನ್ ಪುಷ್ಪಾಣಿ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಅಲಂಕಾರಮರ್ಪಯಾಮಿ ವಸ್ತ್ರಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ
ధూపం దీపం నైవేద్యం నివేదయామి. నైవేద్యం నివేదయామి ముఖవాస్ముఖి వ్రతాంబులం సమర్పయామి. తత్రాదౌ సప్తదేవరత్ ప్రతిగ్నః ఓం ఏకమిషే విష్ణు స్మానయతు సా మనువ్రతా భవ. ఓం దివే ఊర్జే విష్ణు స్మానయతు సా మాం అనువ్రతా భవ. ఓం త్రిణిరాయ సుమోఖ విష్ణు స్మానయతు సా మాం అనువ్రతా భవ. ఓం చతువారి మాయు భవాయ విష్ణు స్మానయతు సాం అమనువ్రతా భవ. ఓం పంచవసు ప్రాణాయ స్వాహ సమానాయ స్వాహ. మహాలక్ష్మి జగదంబా సురుక్మిణి దేవియ నమః. భగవతే శ్రీ మహావిష్ణు స్వరూపాయ శ్రీ కృష్ణ పురాణ పురుషోత్తమాయ నమః. నైవేద్యం నివేదయామి ముఖవాస్ముఖి వరతాంబులం రాజోపచరార్తే నీరాజనం ఆరారతిక్యం. దేవ వసవో దేవత రుద్రా దేవత ద్వితీయా దేవత మరుతో దే విష్ణే దేవా దేవత దేవత వరుణో దేవత శ్రేష్టతే లక్ష్మీశ పత్యాహోరాత్రే పార్శ్వే నక్షత్రాణి రూపమశ్వినో వ్యాతమ్మ ఇష్ణన్నిఖాణమోమ్మ ఇఖాణ సర్వలోకమ్మ ఇఖాణ. మంగళం భగవాన్ విష్ణురమంగళం గరుడధ్వజో మంగళం పునరేకాక్షో మంగళాయ కరపూరపూరేణ మనోహరేణ సువర్ణపాత్రాంతర సంస్థితేన ప్రదీప్తవాసాం సహసంగతేన నీరాజనందే జగదీశ గురువై. మంగళం భగవాన్ విష్ణురమంగళం గరుడధ్వజో మంగళం పునరేకాక్షో సర్వమంగళమాంగళ్యై శ్రీశ్వరవాదసాదికై శరణ్యేత్రంకై రాజో జరేంద్ర ప్రదక్షిణావర్తనం రాజోపచరాది నీరాజనం దర్శయామి. భగవతే శ్రీ లక్ష్మణి జగదమాదివ్యై నమో నమాదాజ విష్ణు స్వరూపాయ భగవతే శ్రీ కృష్ణచంద్ర పురాణ పురుషోత్తమాయ నమో నమః. శ్రీ ద్వారికానాథాయ నమో నమః. నీరాజనం దర్శయామి. భగవాన్ వందనం స్వామి గురుజీ. స్వశరీర ఆరోగ్యతా ప్రాప్త్యర్థం చక్షువందనం ఆత్మవందనం. సర్వేభ్యో దేవేభ్యో నమో నమః. నీరాజనం దర్శయామి. హస్తాభ్యాం ఆత్మవందనం. హస్తం ప్రక్షాళయో పుష్పాంజలిం గృహీత్వా జగదయన జగ్నమయజంత దేవాసాన్య ధర్మాణి ప్రసవాన్యాసన్న. నమామి నారాయణ పాద పంకజ కరోమి నారాయణ పూజనం సదా. వదామి నారాయణ నామ నిర్మల స్మరామి నారాయణ తత్వమవ్యయం. హరే హరే మే హర పాపకామే హరే హరే మే కురు మంగళాని. హరే హరే మే తవ దేహి దాస్యం హరే హరే మే తవ దేహి దాస్యం హరే హరే మే హరి భక్తిరస్తు. నామ సంకీర్తనం యస్య సర్వ పాప ప్రణాశనం ప్రణామో దుఃఖ శమన తం నమామి హరిం పరం. భగవత్ చరణ కమలయోః పుష్పాంజలిం అర్పయామి. బారికానాథాయ నమో నమః. భగవతి మహాలక్ష్మి జగదంబా శ్రీ రుక్మిణి దేవియై నమః. చరణకమలే పుష్పాంజలిమర్పయామి. పరిక్రమ్యో సప్తాస్యాసన్ పరిదయ శ్రేయ సప్తగ్రదాహ దేవాది జగ్నం తన్వాన అవదనం పురుగం పశుం వరద సంచితం పూర్వజన్మవే దహతి కిల్బిషం వాత్ప్రదక్షిణా నరహరే మోదా శుద్ధ చేతసా సతతమేశ్వరం వాం నమామ్యహం. జయ జయ ప్రభో సాత్వతాం పతే చరణవత్సలా భేష సాధక యదుపతే జగన్నాథ మాధవ శరణమాగతం పాహి పాహి మాం. నమస్కారం.
बोलिए लक्ष्मी नारायण भगवान की। सुमाता लक्ष्मी तो लक्ष्मी माता की अवतार मानी जाती हैं रुक्मणी जी भागवत जी में, तो उनका विवाह हुआ भगवान नारायण के साथ। इसके बाद एक कथा भागवत जी में आती है। हाँ ठीक है, बहुत प्यारी कथा, उसमें एक बड़ा तो मुखर संदेश ये है कि अधिकार के अनुसार जब हमारे पास संपत्ति होती है, अधिकार के अनुसार पद होता है, तभी वो सुख देती है। माने कई बार हम लोगों की बुद्धि में ऐसा भाव जग जाता है कि संपत्ति सदा सुख देती है, पद हमेशा ही सुख देने वाला है, ऐश्वर्य हमें माने ऐश्वर्य का सुख पर्यायवाची, संपत्ति इज इक्वल टू सुख, वो ठीक बात नहीं है। इस बात को इस कथा में हमको बड़े जोर से सीखना है। क्या हुआ कि द्वारिका में भगवान के दरबार में तो एक सत्राजित नाम का व्यक्ति है, सूर्य का उपासक है वो, और भगवान सूर्य की कृपा से उसको एक मणि प्राप्त हो गई। उस मणि का नाम था श्यामंतक मणि। कहते हैं कि प्रतिदिन वो 8 भार सोना उससे निकलता था, माने 2-2.5 किलो समझ लो आप, आपको ज़्यादा समझना हो तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है। तो अब वो भार शब्द लिखा है, तो इतना स्वर्ण रोज निकलता था महाराज। अब उसको तो मिली थी, ठीक बात है, वो गले में पहन करके जब उसको निकलता था तो लोगों को लगता था कि सूर्य नीचे उतर आया, लोगों की आंखें चुंधिया जाती थी, इतना प्रकाश। लोगों ने कहा सूर्य धरती पर आ गया क्या? भगवान ने समझाया ऐसा कुछ नहीं है, वो सत्राजित ने माला पहनी हुई है। इस बीच में सत्राजित आ गया, भगवान ने उसको समझाया एक दिन, बोले देखो भाई इतनी कीमती वस्तु तुम अपने गले में लिए घूमते रहते हो, क्या करोगे? तुम्हारी व्यक्तिगत आवश्यकता में तो इतने धन की जरूरत नहीं है, तो राष्ट्र का कितना काम हो सकता है इससे, तो अच्छा ये होगा कि तुम महाराज उग्रसेन को तो ये मणि समर्पित कर दो। उसने कहा ये चले आए। बिल्कुल महाराज नाराज हो गया। सयाचितो मणिम क्वापि यदुराजाय शौरिणा, बोले मेरे को मत दो, यदुराजाय राष्ट्र को समर्पित करो, इतनी मूल्यवान वस्तु तुम्हारी व्यक्तिगत आवश्यकता कितनी है, क्यों इतना? नारायण उसने बिल्कुल मना कर दिया, और फैशन बहुत था, तो कभी वो पहनता था कभी उसके भाई साहब पहनते थे। अब शिकार खेलने के लिए उनके भाई थे प्रसेनजीत, वो शिकार खेलने के समय मणि पहन के गए, बताओ। अब ये गड़बड़ है ना, ये गलत बातें हैं। तो हमारे यहाँ कई बार तीर्थ यात्राओं में हमारे लोग तो तरह तरह के आभूषण पहन के जाते हैं, वहाँ कुछ गड़बड़ हो गई तो हो गया काम छुट्टी। भगवान में मन लगे ऐसा ही सब रहना चाहिए, बहुत ख्याल करना पड़े इधर उधर का तो वो तो बात तो मन को थोड़ा रोकता है ना, विक्षेप करता है। तो प्रसेनजीत पूरा सज धज के शिकार खेलने गए, उनकी चमक से शेर की आंखें चुधिया गई, वो महाराज झपट पड़ा, उनके घोड़े को भी मार दिया, उनको भी मार दिया। उस मणि को देखा जामवंत जी ने, उन्होंने शेर को मारा और उसको ले गए अपने गुफा में, अपनी लड़की को दे दिया। इधर जब भगवान ने सचमुच में चोरियां बहुत करी तब किसी ने कलंक लगाया नहीं, और उलाहना भी दिया तो भगवान को बुरा नहीं लगा, क्योंकि उसमें तो प्रेम बहुत था। आज जो है ये सत्राजीत जो है उलाहना देता है कि कृष्ण ने एक बार मांगी थी, जरूर इन्हीं की कोई साजिश होगी,
हमारे भाई को भी मरवा दिया, अब काना फूसी बहुत होने लगी, आखिर कृष्ण भगवान तक वो बात पहुंच गई। उनको बिल्कुल नहीं अच्छा लगा, बोले बताओ इसको मैंने बोला था केवल, तो ये मेरे ऊपर ही सारा आरोप आ गया, अब इस आरोप का तो निवारण करना ही चाहिए। भगवान गए हैं खोजते खोजते, देखा घोड़ा मरा पड़ा है, प्रसेन जीत का भी उनको चिन्ह मिला, सिंह देखा, वो खोजते खोजते गुफा में प्रविष्ट हुए। वहाँ पर जामवंत जी से बड़ी दिनों तक घोर लड़ाई होती रही, अंततः जामवंत जी को एहसास हुआ ये तो परमात्मा है, तो उन्होंने वो मणि भी दे दी उनको, और अपनी जो परम सुंदरी कन्या है जाम्बवती जी, ये 8 पट्ट रानियों में से एक हैं, तो उनका पाणि ग्रहण भगवान कृष्ण से करवा दिया। जब लौटे भगवान, उन्होंने मणि दिखाई, दरबार में बुला के सत्राजीत को बोले लो भाई, और ये कथा है तुम्हारे भाई साहब की मृत्यु की। अब बहुत लज्जित हुआ वो सत्राजीत कि हमने आरोप लगाया भगवान के ऊपर, अब इसको कैसे मिटाएं। तो उसने अपनी जो कन्या है सत्यभामा उसका पाणि ग्रहण कराया, तो ये तीसरा विवाह हुआ भगवान का, और मणि भी दिया उन्होंने। भगवान ने मणि स्वीकार नहीं की, बोले मैं इसको छूंगा नहीं, बस इसका जो फल निकलता है ना वो राजकोष में जमा कराओ, इतना ही मैं चाहता हूँ, मैं बिल्कुल नहीं स्पर्श करने वाला हूँ महाराज। इस बीच में हुआ ये कि भगवान को हस्तिनापुर जाना पड़ा, वहाँ राजनीति का केंद्र हो गया था उस समय हस्तिनापुर, तो भगवान जब अनुपस्थित थे उस समय इस मणि के प्रति कुछ लोभ भावना अक्रूर जी में आ गई। सोचिए अक्रूर जी भागवत, एक कृतवर्मा नाम का सदस्य था, दोनों लोग आपस में मिले, उन्होंने कहा इस मणि को तो इसकी तो चोरी होनी चाहिए, तो उन्होंने आगे किया शतधनवा नाम के एक व्यक्ति को, और उसने मणि चुरा ली। अब देखो चोर बने उस मणि के कारण, ये लोग सब लोग साजिश में शामिल हो गए। भगवान आए तो सत्राजित को तो मार दिया गया, और तब शतधनवा ने वो मणि ली। भगवान जब पधारे, सत्यभामा जी का रुदन देखा, तो शतधनवा भी मारा गया, भगवान ने मारा उसको। इस बीच में अक्रूर जी और कृतवर्मा दोनों भाग गए द्वारिका छोड़ के। यहाँ दुर्भिक्ष पड़ गया, क्रूर जी का इतना प्रताप था कि उनकी अनुपस्थिति के कारण तो द्वारिका में अकाल पड़ने लगा, भगवान थे तो भी अकाल पड़ गया, अरे रामा। तो अक्रूर जी को बुलाया उन्होंने, किसी तरह से मना ना करके हाथ में हाथ पकड़ा, बोले अक्रूर जी मुझे मालूम तो है कि मणि आप ही के पास है, बस ये है कि बलदाऊ भैया को विश्वास नहीं होता है, वो आप पर बहुत चिढ़े हुए हैं, तो आप ऐसा करो हमको दिखा दो आप बस, तो हमें विश्वास हो जाए, तो मैं बलदाऊ जी को बता दूंगा। तो बहुत शर्मिंदा हो गया क्रूर जी, उन्होंने अब कपड़े में से मणि निकाली, बोले लो भाई आप, उन्होंने कहा मैं लूंगा नहीं, आप वो जो फल है ना उसका वो राजकोष में जमा कराओ, आप रखो उसको। तो ये कथा है, इस कथा में तो सत्यभामा और जाम्बवती का विवाह भगवान के साथ हुआ, लेकिन कथा ये कहती है कि वो मणि जो है वो उसने किसी को सुख नहीं दिया, उसने सत्राजीत को सुख नहीं दिया, उसने प्रसेनजीत को सुख नहीं दिया, दोनों मरे उसी की वजह से मरे, और तो क्या बतावे, नजर पड़ गई भगवान कृष्ण की उस पर तो उनको भी सुख नहीं दिया। देखो उनको कलंक लगा, उनको इधर उधर जाना पड़ा, शतधनवा ने नजर रखी उसके ऊपर, वो मारा गया, कृतवर्मा भाग खड़ा हुआ, देश छोड़ना पड़ा। अक्रूर जी जैसा परम भक्त, उनके मन में लोभ आ गया, उनको भी देश छोड़ना पड़ा, और अंततः मैंने बड़े ही बुरे तरीके से वापस आके तो वो एक लज्जा का विषय बना हुआ। भागवत जी की कथा आप थोड़ा
स्वस्थता से पढ़िए, देखिए कैसा बोलती हैं ये। अधिकारी हो तो पद सुखद है, अधिकारी हो तो धन सुखद है, अधिकारी हो तो यश सुखद है, लेकिन कभी अधिकार न हो और धन आ जाए तो वो दुख का ही कारण बनता है, उससे कभी सुख निकलता नहीं। एक छोटे बच्चे के गले में हीरों की मालाएं डाल दो, हाँ, और वो खेले जाके बाहर, तो उसको सुख होगा या उसको भय होगा? देखो, तो खतरे में हो गया, संपत्ति की वजह से अब उसके पास खतरा है। तो हमारी बुद्धि में कई बार ये बात बहुत साफ नहीं रहती, हम अधिकार की उपेक्षा करके भी धन को चाहते हैं, यश को चाहते हैं, पद को चाहते हैं। बहुत यश हो जाए और हम उसको संभालने की सामर्थ्य न रखते हों, तो महाराज, ये विदुर महाराज ने एक बार धृतराष्ट्र को समझाया महाभारत में, यश बहुत हो जाए और उसको संभालने की हमारी स्वाभाविक ताकत नहीं हो, तो होता क्या है कि कोई गलती फिर हो जाती है, गलती हो जाती है तो यश को फैलाने में मानो 10 साल लगे, एक दिन में यश नहीं फैलता, यश को फैलाने में 10 वर्ष लग गए, अपयश को फैलाने में कितने वर्ष लगेंगे? मिनट नहीं लगता है। महाभारत में आया कि यश जितनी दूर में व्याप्त हुआ है उतनी दूरी में अपयश फैलने में मिनट नहीं लगाता। जो पहले आपको नहीं जानते थे वो बाद में भी हो सकता है ना जाने, लेकिन जितने लोग आपको जानते थे उतने ही लोग अब बुरा जानने लग जाते हैं, ये बड़ी समस्या है। तो असल में अधिकार के बिना जो यश का विस्तार है वो वास्तव में तो अपयश को फैलने की जगह बनाना है। आई एम सॉरी टू से दिस कि हमसे कोई न कोई स्खलन होगा, कोई गलती होगी और पता चला कि हम अच्छे खासे, एक कोई टीचर हैं, एज ए टीचर ही इज वेरी ऑनरेबल, लड़के पसंद करते हैं, उनको प्रिंसिपल बना दिया गया। अब उनको प्रिंसिपल के रूप में वो योग्यता नहीं है, तो जो लड़के कल तक प्रेम कर रहे थे, हाँ जी, अब वो गाली देने लगते हैं कि देखो स्कूल चौपट कर दिया इसने, वो देखो आप। तो वो जो पद है अधिकार के अनुसार हो तो बढ़िया है। कोई व्यक्ति थे जब तक चीफ मिनिस्टर तक थे बहुत अच्छा था, मैंने ही वॉज क्वाइट रेस्पेक्टेबल, ओके, स्टेट लीडर के रूप में, उनको प्रधानमंत्री बना दिया गया, अब नाम नहीं लेता मैं, हाँ, प्रधानमंत्री बना दिया गया, उनको लगा होगा बड़ा सुख का विषय है। अब बेचारे न चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं न प्रधानमंत्री बन सकते हैं, ऐसी हालत। एज ए प्रधानमंत्री यही प्रसिद्ध हुआ कि मीटिंग में सो जाते हैं, एज ए प्रधानमंत्री दिस इज व्हाट ही अर्न। और अखबार वाले भी महाराज पता नहीं कहाँ से फोटो खींच लाते हैं, तो ये होता है। इसलिए ये सत्राजीत के जो श्यामंतक मणि का कमाल है वो बड़ा विलक्षण है, किसी को उसने सुख नहीं दिया, इतनी बढ़िया चीज, इतनी कीमती चीज, इतनी चमकदार वस्तु, परिणाम क्या? बोले सत्राजीत गया, प्रसेनजीत गया, भगवान को कलंक लगा। देखो ऐसे होता है, अधिकार पर विशेष ध्यान होना चाहिए, उसके अनुसार ही चीजें सजती हैं और सुख देती हैं। इस कथा में ऐसी बात कही गई। अच्छा भाई, प्रभु के विवाह कई हुए? कितने हुए भाई? 16,000, तो 108 विवाह हुए भगवान के। इसमें तो 8 तो जो है ना, तो वो तो पट्टरानियाँ हैं, उनका विवाह क्रम क्रम से हुआ, 3 का तो बताया आपने। एक विवाह हुआ उनका माता कालिंदी से, यमुना जी उनकी पट्टरानी है,
कालिंदी भगवती, उन्होंने वर्ण किया था भगवान का। असल में तो अर्जुन और भगवान गए वृंदावन की तरफ, तो वहाँ वो देखा यमुना किनारे कोई तपस्विनी बैठी हैं। अर्जुन को भेजा उन्होंने, पूछो उनका क्या मंतव्य है, कौन है वो। तो उन्होंने अर्जुन को बताया, मैं कालिंदी देवी हूँ और मैंने वरण किया है कृष्ण का। तब कृष्ण भगवान उनको ले आए। वरण तो फिर आगे पोषण तो होना है। माता कालिंदी का पाणी ग्रहण हुआ। एक मित्र विंदा नाम की तो कन्या है उज्जैन की, वो भी पट्टरानी बनी। और नग्नजीत बहुत बड़े राजा थे, उनका उनकी कन्या है सत्या, उनका विवाह हुआ भगवान से। नग्नजीत ने ये शर्त रखी थी कि 7 बैल हैं सांड, बिल्कुल प्रबल प्रचंड, उनको अकेले कोई नाथ दे, उनकी नाक में रस्सी डाल दे तो उससे विवाह होगा हमारी कन्या का, वीर्य शूल का। कोई ऐसा कोई प्रबल प्रचंड वर होना चाहिए। भगवान गए, उन्होंने 7 बैलों को नाथा है। तो इस तरह से सत्या से और मित्र वृंदा से और माता कालिंदी से, तीनों से विवाह हुआ है। यहाँ भद्रा से विवाह हुआ, ये श्रुति कीर्ति की लड़की हैं। और मध्य देश की एक कन्या है, उनका नाम है लक्ष्मणा, उनसे विवाह हुआ। तो ये 8 हो गई रुक्मिणी जी को लेकर के। ये भगवान की पट्टरानियाँ हैं, ये विवाहों की कथा है। और इसके बाद एक दिन ये निमंत्रण आया भौमासुर के बंदी लोगों के यहाँ से, पता चला कि उसने 16,100 तो कुमारियों को पकड़ रखा है, उसका कोई व्रत है और वो बड़े पीड़ित हैं। ये भौमासुर का जो यहाँ प्रकरण है, आप कभी रुचि लेके पढ़ें तो ऐसा लगता है कि उसका किला जो है ना, उसमें बिजली दौड़ा रखी थी उसने। उसने जो है क्या बोलते हैं माइंस, लैंड माइंस, वो बिछा रखी हैं, ऐसा आपको मिलेगा पढ़ते समय। वो कोई लांग ही नहीं पाता उसको, भगवान ने ध्वनि से उसको तोड़ा। जब गए हैं वो तो उन्होंने शंखनाद किया इतने जोर से कि उसका ये ध्वनि ही एक शस्त्र बन गया। तो उसके सारा जो यंत्र का मेन हाउस होगा ना कोई, वो महाराज बर्न हो गया। बड़ा ही टेक्निकल इसने बना रखा था अपनी चार दीवारी भौमासुर। प्रवेश किया भगवान ने, उसका वध किया। अब वो कहाँ जाए उतनी कन्याएं, वहाँ तो कम से कम कैदी थी। तो भगवान ने क्रांतिकारी कदम उठाया, सबने उनका वरण किया, एक तो ये लिखा है, और दूसरे उनको फिर ससम्मान जीवन जीना चाहिए। तो उनका विवाह हुआ परमात्मा से। इस तरह से यहाँ लिखा भूयात पतिरयम, वर्ण करती हैं वो सब की सब, 49वें अध्याय में 35वां श्लोक है। भूयात पतिरयम मह्यम धाता तदनुमोदताम इति सर्वाः पृथक कृष्णे भावेन हृदयम दधुः। इस तरह से भगवान के इतने विवाह हो गए। आगे एक दूत आया तो जरासंध के यहाँ से, 20,000 राजा उसने कैदी कर रखे थे। तो वो कहते हैं, दूत आया द्वारिका में कि जरासंध का उद्धार होना चाहिए, मैंने वध होना चाहिए, उन राजाओं का उद्धार करो प्रभु। सबने तैयारी करी, बिल्कुल पहले भी इसने हमको 18 बार तंग किया है, अब तो इसको बचना चाहिए, बचना नहीं चाहिए, मार ही देना चाहिए। जब ये तय होने लगा, नारद जी उस समय आए, बोले महाराज मेरे ख्याल से तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, अभी युधिष्ठिर राजसूय यज्ञ करने जा रहे हैं, उसमें आपको जाना चाहिए। और वो